तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं इस छोटे से नाले पे, और अभी आप लोग देख सकते हो कि मेरे हाथ में ये है पूजा का सामान। तो ऐसे चीज़ों को नदी पे इसलिए बहाया जाता है क्योंकि इस चीज़ का, पवित्र चीज़ का किसी गंदे चीज़ पे असर ना पड़े। और लोग कहते हैं कि ये नदी पॉल्यूट करता है, तो गाइस अभी मैं इसको पॉल्यूट ना हो इसलिए यहाँ से एक एक करके निकालूंगा, प्लास्टिक को किनारे फेंकूंगा। तो जो लोग भी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि देख सकते हो ये नदी कितना, सॉरी ये नाला जो है कितना बड़ा, छोटा है। पानी का गहरा बहुत यहाँ पे 3 फीट होगा।